आज मैं आपको बताऊंगा कि वॉशिंग मशीन का फ़िल्टर कहाँ होता है और उसे कैसे साफ़ करना है फ्रंट लोडिंग का। तो यहाँ होता है फ़िल्टर, इसे आप आराम से बस ऐसे खोलो और इसके अंदर ये वाला भी खोल के और ये वाला भी ऊपर से खोल के आप इनके अंदर से कचरा आप निकाल सकते हो। अब मैं दिखाता हूँ आपको बॉश की वॉशिंग मशीन में कहाँ होता है फ़िल्टर। तो बॉश की वॉशिंग मशीन में भी यहीं होता है फ़िल्टर। यहाँ से आप आराम से इसे खोलो और ये वाला खोल के और ये वाला टॉप से खोल के दोनों आप साफ़ कर सकते हो आराम से। तो भाई ऐसी और जानकारी के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। मैं आपको दिखाऊंगा हर वॉशिंग मशीन और अप्लायंस के बारे में।